तो ये 11 प्राइम है, हम इसका FRP बाईपास करेंगे। देखिए कैसे करते हैं। ये अबाउट में गए, प्राइवेसी में गए, फिर उसके बाद सबसे नीचे आना है, यहाँ आएगा मेल का ऑप्शन, ये वाले को लेना है। फिर से जाएंगे, अब आएंगे ऊपर से नीचे, ये आ गया। ईमेल एड्रेस पे क्लिक करना है, फिर यहाँ से जाना है शेयर मी में जाना है। शेयर मी में जाने के बाद सबको ओके करना है। नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, अलाउ करना है, अलाउ करना है। ये खुल गया है हमारा। अब उसके बाद दूसरे मोबाइल में हमको ये एक्टिविटी लॉन्चर लेना है, तो हम ये शेयर मी में जाएंगे दूसरे मोबाइल के, यहाँ से जाएंगे, ये सेटिंग में गए, QR कोड स्कैन करें, ये अलाउ करें, ये रन पे गए। इससे आपका मोबाइल 100% बाईपास हो जाएगा। देखते रहिए वीडियो को आगे तक, स्किप नहीं करना। सेकंड स्पेस पे जाना है आपको, फिर उसके बाद ये आ जाएगा सेकंड स्पेस का ऑप्शन, इस पे जाना है, फिर यहाँ से तुरंत ऑन करना है सेकंड स्पेस को। उसके बाद देखिए आप कैसे बाईपास होता है फोन। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, 100% बाईपास होगा। जाना है, स्किप करना है, ये मोबाइल आपका बाईपास हो गया। देखिए फ्रेंड, बिल्कुल 100% यूट्यूब पे कोई वीडियो ही नहीं मिलेगी आपको ऐसा करने की। ये आपको स्विच पे क्लिक करना है, फिर आपका जैसा मोबाइल था वैसा हो जाएगा, और ये आपका FRP हो गया है। ये देखिए ओनली फॉर 2 मिनट में। यूट्यूब पे कहीं पे भी वीडियो नहीं मिलेगी आपको। 100% फेक वीडियो नहीं है, ओरिजिनल है, बिल्कुल देख सकते हैं आप। स्टेप फॉलो करेंगे तो बराबर आपसे भी हो जाएगा। मोबाइल ऑन हो चुका है और बराबर वर्क कर रहा है हर चीज़। ये देख सकते हैं आप, थोड़ा स्लो वर्क कर रहा है, तो चालू है। ये देखिए, तो ऐसे आपको करना है। दूसरा मोबाइल होना चाहिए जिसमें एक्टिविटी लॉन्चर आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना और उसके बाद इसमें इंस्टॉल करना है शेयर मी से लेके, फिर आप खुद कर पाएंगे। FRP हो जाएगा बाईपास उसका। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।